السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سیرت امام حسین علیہ السلام کے ضمن میں میں نے ایک درس تھوڑی دیر پہلے ریلیز کیا تھا کہ امام حسین علیہ السلام کا سر مبارک کہاں دفن ہے. پر اس کی ریکارڈنگ میں بہت مسئلہ آیا تھا بعد میں, اس کو اپلوڈ کرنے کے بعد میں نے سنا, تو اس لیے پھر اس کو میں دوبارہ ریکارڈ کر رہا ہوں اسی معلومات کے ساتھ جو آپ سے پہلے شیئر کی تھی. کوشش کروں گا کچھ اور چیزیں اس میں اور شامل کروں. بہرحال امام حسین کے جب تمام جانصار جام شہادت نوش فرما چکے تو آپ میدان جنگ میں داخل ہوئے اور یزیدیوں کو جہنم واصل کیا. اس دوران شمر نے اپنے سپاہیوں کو حکم دیا, اس کی تفصیلات ہیں وہ میں سیرت امام حسین میں آپ سے ڈسکس کر چکا ہوں, اس لیے صرف اسی سوال پر بات کر رہا ہوں آج کہ سر مبارک کہاں دفن ہے, کیا جسم مبارک کے ساتھ دفن ہے یا کہیں اور دفن ہے. تو بہرحال آپ پر تیروں کی برسات شروع ہو گئی, آپ کا گھوڑا زخمی ہو کر گر پڑا, آپ نے تلوار سنبھالی اور پیادہ ہی ان کا مقابلہ کرنے لگے. آپ کا جسم مبارک زخموں سے چور چور تھا. اس دوران آپ کے بائیں بازو پر تلوار کا کاری ضرب لگا اور آپ کا بازو جسم مبارک سے علیحدہ ہو گیا. اس دوران مستان بن انس نے نیزے کا وار کیا اور آپ رضی اللہ تعالی عنہ زمین پر گر پڑے. سنان نے آپ کا سر مبارک تن سے جدا کرنا چاہا مگر اس کو ہمت نہ پڑی, تو پھر خولی بن یزید نے آگے بڑھ کر آپ کا سر مبارک جو ہے وہ تن سے جدا کر دیا. آپ کو شہید کرنے کے بعد ان بدبختوں نے خیمے پر دھاوا بول دیا اور خاندان رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹیوں کو بے چادر کر دیا اور جگر گوشہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت امام حسین علیہ السلام کے جسم مبارک کو پامال کرنا شروع کر دیا. انا للہ و انا الیہ راجعون, یعنی یہ بولتے ہوئے ہماری زبانیں ایسے لڑکھڑا جاتی ہیں. یہ عمل انہوں نے کیسے کیا ہوگا اللہ جانتا ہے, یہ اپنی جہنم کا سامان کیا ہے انہوں نے اور کچھ نہیں. حضرت امام حسین علیہ السلام کے سر مبارک کو اتارنے کے بعد دیگر کئی شہداء کو بھی سر کاٹ دیے گئے اور ان کے جسم مبارک کو بھی یوں ہی چھوڑ دیا گیا, نہ کفن دیا گیا نہ دفنایا گیا. امام حسین کے سر مبارک کو خولی بن یزید نیزے پر چڑھا کر اپنے لشکر کے ہمراہ کوفے کی طرف روانہ ہوا اور ساتھ ہی ساتھ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اہل بیت کی ان باعصمت اور باکردار بیٹیوں کو جنگی قیدی بھی بنا لیا گیا. اس معرکہ حق و باطل میں امام زین العابدین جو کہ بیمار تھے وہ مردوں میں زندہ بچے رہے. امام حسین اور ان کے رفقاء کو یزیدی فوج کے جانے کے بعد قبیلہ بنو اسد کے کچھ لوگوں نے جو قریب ہی آباد تھے انہوں نے آ کر دفنایا اور ان کی نماز جنازہ ادا کی. خولی بن یزید امام حسین کا سر مبارک لے کر اپنے دستے کے ہمراہ کوفہ پہنچا, پر شام ہو چکی تھی تو اسے گورنر ہاؤس میں داخلے کی اجازت نہ ملی, تو اس نے اپنے ساتھیوں کو جانے کی اجازت دی اور امام حسین کا سر مبارک لے کر خود اپنے گھر چلا آیا. اس کی بیوی کو جب پتہ چلا تو اس نے اسے سخت برا بھلا کہا. وہ اہل بیت سے سچی محبت رکھتی تھی, اس نے کہا کہ مجھے ابھی اسی وقت چھوڑ دو, علیحدگی اختیار کرو. وہ نہ مانا اور اس نے کہا کہ ابن زیاد ہمیں بہت بھاری انعام دے گا. اس نے لالچ دی مگر وہ عورت نہ مانی, انکار کرتی رہی. رات بھر وہ امام حسین علیہ السلام کے غم میں آنسو بہاتی رہی اور طلوع سحر کے وقت گھر سے نکل گئی اور پھر کبھی اس شخص کے گھر میں واپس نہ لوٹی. اگلے دن امام حسین کا سر کوفے کے گورنر ابن زیاد کے دربار میں پیش کیا گیا. ابن زیاد نے لوگوں کو جمع کیا, امام حسین کا سر اس کے سامنے رکھا تھا. وہ ایک چھڑی سے آپ کے داہنے مبارک کو چھونے لگا. وہاں صحابی رسول حضرت زید ابن ارقم رضی اللہ تعالی عنہ موجود تھے. ان سے برداشت نہ ہو سکا, وہ کھڑے ہو کر کہنے لگے, چھڑی کو ان پاک ہوٹوں کے اوپر سے ہٹا, قسم ہے اس خدا کی جس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان لبوں پر بوسا کرتے دیکھا ہے. پھر وہ غم کی شدت سے رو پڑے. ابن زیاد نے جب حضرت زید ابن ارقم کی بات سنی تو کہا کہ اگر تم بوڑھے نہ ہوتے تو تمہیں قتل کروا دیتا. حضرت زید ابن ارقم نے فرمایا, اے بدبخت, تو نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جگر گوشے کا خیال نہ کیا تو میری کیا حیثیت. یہ فرما کر وہاں سے اٹھ کے چلے گئے اور جاتے ہوئے اہل دربار کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا کہ تم نے حضرت سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے صاحبزادے کو شہید کیا
और मरजाना के बेटे को अपना अमीर तस्लीम किया, ये तुम्हारे अच्छों को कत्ल कर देगा और बुरों को जिंदा छोड़ देगा। फिर इमाम ज़ैनुल आबिदीन और इब्ने ज़ियाद का मुकालमा, वो मैं आपसे सीरत इमाम हुसैन में जिक्र कर चुका हूँ, और फिर सैयदा ज़ैनब रदी अल्लाह ताला अन्हा और इब्ने ज़ियाद का मुकालमा, वो भी आपके सामने जिक्र कर चुका हूँ। एक और वाक़या आपसे यहाँ जिक्र करता चलूँ कि अब्दुल्ला बिन आफीफ रदी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत के ज़िमन में इब्ने ज़ियाद ने हुक्म दिया कि इमाम हुसैन के सर की कूफा के बाज़ारों में नुमाइश की जाए। चुनाचे उसके हुक्म पर इमाम हुसैन के सर मुबारक को लेकर कूफे के बाज़ारों में गश्त हुआ, और फिर जामे मस्जिद कूफा में लोगों को मुखातिब करते हुए इब्ने ज़ियाद ने कहा कि अल्लाह का शुक्र है कि इसने अमीरुल मोमिनीन यज़ीद बिन मुआविया और उनके साथियों को फतह अता फरमाई और हुसैन इब्ने अली और उनके साथियों को शिकस्त दी। फिर इब्ने ज़ियाद ने इमाम हुसैन की शान में नाज़ेबा अल्फाज इस्तेमाल किए, जिन्हें सहाबी रसूल अब्दुल्ला बिन आफीफ रदी अल्लाह ताला अन्हु बर्दाश्त ना कर सके और जुर्रत का मुजाहिरा करते हुए फरमाया, ओ इब्ने मरजाना, तू झूठा है, तेरा बाप भी झूठा है, और तुमने आले रसूल को शहीद करने के बाद ख़ुद को सच्चा जाहिर किया करते हो, शर्म करो। इब्ने ज़ियाद ने जब हज़रत अब्दुल्ला बिन आफीफ़ की बात सुनी तो इनकी गिरफ़्तारी का हुक्म दिया, पर उनके कबीले ने मुज़ाहमत की तो उनकी गिरफ़्तारी को मौखर कर दिया। मगर बाद में इस इब्ने ज़ियाद ने नहायत चालाकी के साथ हज़रत अब्दुल्ला बिन आफीफ़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को शहीद करवा दिया। जब इब्ने ज़ियाद ये हरकतें कर चुका तो इस बदबख्त ने शिमर की क़्यादत में एक लश्कर असीरान करबला हज़रत इमाम हुसैन के सर मुबारक को यजीद के दरबार की जानिब रवाना किया। इब्ने ज़ियाद ने लश्कर को हुक्म दिया कि तुम्हारा गुज़र जिस जानिब से भी हो, लोगों को ये बताते जाना और डराते जाना कि जिसने खलीफा की इताअत ना की उसका यह अंजाम होगा। काफ़िले ने सफ़र शुरू किया तो रास्ते में एक मुकाम पर बारिश की वजह से काफ़िले ने एक गिरजाघर में क़याम किया। गिरजाघर के पादरी ने इमाम हुसैन के सर मुबारक को देखा तो शिमर को 10,000 दीनार देकर सर मुबारक कुछ देर के लिए ले लिया, और फिर इसने आपके सर मुबारक को धोया और इत्र व खुशबू लगाई, फिर आपके सर मुबारक के साथ हाथ बांध कर बाअदब खड़ा हो गया। अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने इस पादरी की किस्मत बदल दी और इमाम हुसैन के सर मुबारक के नूर की बदौलत इसकी ज़बान पर कलमा तय्यबा जारी हो गया और इस नूर के सदक़े व कुफ्र व शिर्क के अंधेरों से बाहर आ गया। सुबह बारिश थमी, काफ़िला रवाना हुआ। रास्ते में शिमर ने ये तहिया किया कि ये दीनार जो उसे इमाम हुसैन का सिर्फ सर मुबारक थोड़ी देर के लिए उस पादरी ने रखने के लिए अपने पास जो उसे 10,000 दीनार दिए थे वो अपने काफ़िले वालों में बांट दूं कि उन्हें पता चले कि भाई मालो दौलत मिल रहा है। लालची तो थे, तो इस नीयत से जब इसने थैले का मुँह खोला तो इसमें दीनारों की जगह ठीकरियाँ पाई। अल्लाहु अकबर, जब लिया था तब दीनार थे पर अल्लाह ने उसे ठीकरियों में बदल दिया। यजीद के सामने जिस वक्त इमाम हुसैन का सर मुबारक और असीरान करबला को पेश किया गया तो इस बदबख्त ने छड़ी के साथ इमाम हुसैन के दंदान मुबारक को ज़र्ब लगाते हुए कहा कि हमारी कौम ने हमारे साथ इंसाफ ना किया, लेकिन हमारी खून टपकाती तलवारों ने इंसाफ कर दिया और ज़ालिमों और नाफरमानों की गर्दनें उड़ा डाली। ये एक भाई ने सवाल किया था जब मैंने पिछला दर्स अपलोड किया था, जिसे मैंने भी निकाल दिया क्योंकि रिकॉर्डिंग ठीक नहीं थी उसकी, कि यजीद ने भी कोई गुस्ताखी की? बिल्कुल की। ये उसकी गुस्ताखी दी कि दंदान मुबारक को ज़र्ब लगाई और फिर अपने इस किए को इंसाफ कहा और माज़ अल्लाह अहले बैत को ज़ालिम कहा, नाफरमान कहा, माज़ अल्लाह। हज़रत अबू बरज़ा असलमी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जब ये देखा तो बेकरार हो गए और यजीद को मुखातिब करते हुए फरमाया कि ए यजीद, बरोज़ क़यामत इनके नाना हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत की शिफ़ात करेंगे, तू अपनी शिफ़ात इब्ने ज़ियाद से करना। ये फरमाकर दरबार यजीद से बाहर निकल गए। यजीद ने लोगों को मुखातिब करते हुए कहा कि इनका अंजाम ऐसा इसलिए हुआ कि इन्होंने खुद को मुझसे अच्छा जाना और मेरे बाप को अपने बाप को मेरे बाप से अच्छा जाना और अपने जद्द अमजद को मेरे जद्द अमजद से अच्छा समझा। इस बदबख्त के ख्यालात आप सुने, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, अपने आप को अहले बैत से कंपेयर करता है।
इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इमाम ज़ैनुल आबिदीन और यजीद के दरमियान जो मुकालमा हुआ वो भी मैं बड़ी तफसील के साथ आपसे सीरत इमाम हुसैन में ज़िक्र कर चुका हूँ। फिर सैयदा ज़ैनब का एक अजीम शान खुतबा वो भी मैं आपके साथ शेयर कर चुका हूँ। फिर नुमान बिन बशीर का मशवरा और अहले बैत की मदीना रवान की ये तमाम मामलात आपसे मैं शेयर कर चुका हूँ। इमाम हुसैन के सर मुबारक के मदफ़न की तरफ आते हैं, इस में जो रिवायात हैं वो एक दफ़ा फिर जमा करता हूँ। इमाम हुसैन के सर मुबारक के मदफ़न के बारे में कुतुब सीर में बहुत सारी रिवायात आती हैं। एक रिवायत के मुताबिक यजीद ने आपका सर मुबारक अपने शाही ख़जाने में रख दिया, और इसकी कुछ और तफसीलात हैं वो भी शेयर करूँगा। मुख्तसरन जब सुलेमान बिन अब्दुल मलिक तख्त पर बैठा तो इसने सर मुबारक को दमिश्क भेज दिया, जहाँ इसे खुशबुओं से गुस्ल देकर दफन कर दिया गया। एक रिवायत में आपके सर मुबारक को 40 दिन के बाद जिस्म मुबारक से मिला दिया गया और वो करबलाए मौला में दफन है आपके जिस्म खाकी के साथ। एक और रिवायत के मुताबिक आपके सर मुबारक को मशहद में मदफून किया गया। जामिउल अज़हर काहिरा की इमारत के शुमाली दरवाजे के सामने ये मशहद अज़ीम वाक़ है, जो मशहद हुसैन के नाम से मशहूर है। आइए कुछ और रिवायतें भी देखते हैं। अहले तारीख़ और अहले सीर के नज़दीक एक और बात ये मशहूर है कि इमाम हुसैन के सर मुबारक को इब्ने ज़ियाद ने यजीद बिन मुआविया के पास भेज दिया, मगर कुछ लोग इसका इनकार करते हैं, मगर वो गलत करते हैं। वो पता नहीं किसको बचाने के लिए ये इनकार करते हैं, ऐसा हुआ है और यही इस बात ज़्यादा मोतबर है। फिर उन्होंने इस जगह के बारे में जिसमें इमाम हुसैन का सर मुबारक दफन किया गया इख्तिलाफ़ है, जैसे मैंने आपसे जिक्र किया। मोहम्मद बिन साद ने बयान किया कि यजीद ने इमाम हुसैन का सर नायब मदीना अमर बिन सईद को भिजवा दिया और उसने इसे आपकी वालिदा माजिदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा के पास जन्नतुल बकी में दफन कर दिया। तो इस रिवायत के मुताबिक सर मुबारक जन्नतुल बकी में दफन है और जिस्म मुबारक करबला में दफन है। पर एक और रिवायत और भी आती है, इब्ने अबी दुनिया ने उस्मान बिन अब्दुर्रहमान के तरीक़ से बहवाला मोहम्मद बिन उमर बिन सालेह, लेकिन ये भी है कि लोग बाज़ मुहद्दिसीन ने लिखा ये दोनों ज़ईफ़ हैं, लेकिन ये बयान किया है कि आपका सर हमेशा यजीद बिन मुआविया के ख़जाने में रहा, यहाँ तक कि वो बदबख्त मर गया। बस इसे इसके ख़जाने से लेकर कफन दिया गया और दमिश्क शहर में बाबुल फरादीस के अंदर दफन कर दिया गया। बाबुल फरादीस सानी के अंदर मस्जिद राइस के नाम से ये मशहूर हुई, और इब्ने असाकिर ने भी इसको अपनी तारीख में यजीद बिन मुआविया की दाया रिया के हालात में बयान किया है। जब यजीद के सामने इमाम हुसैन के सर मुबारक को रखा गया तो इस बदबख्त ने उस वक्त कुछ शेर कहे जो इब्न ज़ुबैरा के शेर थे कि काश मेरे शुयूख बदर में नेज़ों के पड़ने से खजरज की घबराहट को देखते। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। रावी बयान करते हैं कि फिर इसने सर को दमिश्क में 3 रोज़ तक नसब किए रखा, फिर इसे असले खाने में रख दिया, हत्ता कि सुलेमान बिन अब्दुल मलिक का ज़माना आ गया तो इसे इसके पास लाया गया और उसने इसे कफन दिया और खुशबू लगाई और उस पर नमाज़ पढ़ी और उसे मुसलमानों के कब्रिस्तान में दफन कर दिया। और जब बनू अब्बास आए तो उन्होंने इसे खोद कर निकाला और इसे वहाँ से ले गए। इब्ने असाकिर ने बयान किया कि औरत जिसका जिक्र मैंने किया रियाज से बनी उमैया की हुकूमत के बाद भी बनू अब्बास के ज़माने तक ज़िंदा रही और इसकी उम्र 100 साल से ज़ायद थी। और एक रिवायत यह भी आती है कि फातमियों ने जब मिस्र में अपनी हुकूमत कायम की 400 हिजरी की कबल से लेके 660 हिजरी के बाद तक, तो दियार मिस्र पर यह कब्जा किया, दावा किया कि इमाम हुसैन का सर हमारे पास है, दियार मिस्र में आया है। उन्होंने उसे एक जगह दफन किया और इस पर 500 हिजरी के बाद एक मज़ार बनाया जो इसी के नाम से मिस्र में मशहूर हो। और कई अहले इल्म ने बयान किया कि इसकी कोई असल नहीं है और इससे इनका मकसद नसब शरीफ के दावे के बतलान को छुपाना है और वो इस पर झूठे और खाइन हैं। और काजी बाकलानी और उलमा के कई अइमा ने इनकी हुकूमत में जो 400 हिजरी की हदूद में कायम हुई थी ये बात की बाहर बयान किया है। कि जैसा कि हम इन तमाम बातों को आपके सामने मैंने पहले भी शेयर किया है तफसीलात, लेकिन हकीकत अल्लाह अज़्ज़ा वजल जानता है। एक और बात मशहूर ये भी है कि वो सर को लाए और उन्होंने इसे मस्जिद में रख दिया फातमियों ने, और कहने लगे कि इमाम हुसैन का सर है, और ये बात फिर मशहूर हो गई। लेकिन उन्होंने इस पर ये लोगों को यकीन करवाने की अपनी तरफ से कोशिश की, लेकिन उलमा यही कहते हैं कि ये बात हक नहीं है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम रदियल्लाहु ताला अन्हु अल्लाह के चुने हुए बंदों में से हैं जिन पर अल्लाह अज़्ज़ा वजल सलाम भेजता है। दुरूद व सलाम में जहाँ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलाम, वहाँ अहले बैत पर भी सलाम होता है। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत के बारे में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुतअद्दिद अहादीस मौजूद हैं।
तफसीलात मैं पहले ज़िक्र कर चुका हूँ आपके साथ। सीरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ज़रूर सुने शुरू से लेके आखिर तक, और फिर उसके बाद इमाम हुसैन की सीरा मुबारक के बाद मैंने कुछ मज़ामीन अलग अलग उन पर भी बात की है। 70-75 के करीब दुरूस हैं उस प्लेलिस्ट में, इसको ज़रूर सुने, आपके इल्म में भी इंशाअल्लाह इजाफा होगा और रूह को भी तस्कीन मिलेगी और पता चलेगा कि इन जालिमों का क्या हाल था जिन्होंने अहले बैत अतहार के साथ ये जुल्म किया। और अपने ईमानों की हिफाजत करें और ऐसे लोगों और इनके आमाल से अपने आप को बचाएं, और ऐसे लोगों को भी ना सुने जो इन बदबख्तों को डिफेंड करते हैं जिन्होंने अपनी तलवारें आले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम पर, अहले बैत अतहार पर बुलंद की। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब का बटन दबाएं, बेल के आइकॉन को प्रेस करें ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सके और आप हमें हमारे लाइव सेशंस में भी ज्वाइन कर सकें। वीडियो पसंद आने की सूरत में लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें।